एक प्लेन उड़ाने में एयरलाइन का सबसे ज्यादा खर्चा फ्यूल में होता है। बावजूद इसके कई बार पायलट फ्यूल को हवा में गिरा देते हैं, लेकिन क्यों? दरअसल हर प्लेन में हमेशा उतना ही फ्यूल डाला जाता है कि टेक ऑफ से लेकर प्लेन अपने फाइनल डेस्टिनेशन तक लैंड हो जाए। लेकिन कभी कभी प्लेन में इमरजेंसी पड़ जाती है और फिर उसे अपने डेस्टिनेशन से पहले पास के किसी दूसरे एयरपोर्ट पर लैंड कराना पड़ता है, और ऐसे में फ्यूल के कारण वजन ज्यादा होने से दुर्घटना भी हो सकती है। इसीलिए हमेशा इमरजेंसी में पायलट पहले फ्यूल गिराते हैं और फिर प्लेन को